आज ये बना रहे हैं मोतीचूर के लड्डू। इसके लिए बेसन में पानी डाल लिया, फिर इनको हम घी में सीख देंगे। घी में सीखने के बाद हम इनको ब्लेंडेड मिक्सी में पीस देंगे। ये हमारी इसमें हम शुगर, वाटर, फूड कलर डाल के हम स्टार वाली चाशनी बना लेंगे। फिर इसमें बेसन हमने पीसा था उसको मिला देंगे, फिर इसमें घी डाल देंगे, गोल गोल लड्डू बना देंगे। हमारे लड्डू अब तैयार हैं।